हेलो दोस्तों, आज बात करते हैं एलिस मॉन टैबलेट के बारे में। ये एक एल्कम कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसमें सॉल्ट की बात करें तो इसमें मोंटेलुका सोडियम विथ लिवोसेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड आता है। इसके यूज़ की बात करें तो दोस्तों, जैसे नाक से पानी आना, छींके आना, इचिंग एलर्जी होना, सर्दी ज़ुकाम होना इत्यादि इन जैसी समस्याओं के लिए ये काम आने वाली टैबलेट है। इस टैबलेट को अपन रात को सोते समय एक गोली ले सकते हैं। इसके मार्केट प्राइस की बात करें दोस्तों तो 275 रुपीज़ का ये 15 गोली का पत्ता आता है, जो कि आपको हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। ये पर टैबलेट 10 रुपये मात्र हिसाब से आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।